गुड मॉर्निंग। खूब नींद आई है ना? देखो ये गीलापन सोखे अच्छी तरह और बेडशीट भी है ड्राई क्योंकि कुछ भी लीक नहीं हुआ। ये है मैमी पोको पैंट्स, पहनाने में आसान और फिटिंग बिल्कुल सही। और सोते हुए ये सोखे छठी बार का गीलापन भी और लीकेज का भी डर नहीं। जब तुम्हें पूरी नींद मिले तुम सुबह उठो खिले खिले। पैंट स्टाइल डायपर्स, यूनिचार्म।